हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज मैं आप सबके लिए बहुत ही खूबसूरत बोटनेक और कॉन्ट्रास्ट डिज़ाइन के ब्लाउज लेके आई हूँ। फ्रेंड्स, आजकल कॉन्ट्रास्ट कलर के साड़ी ब्लाउज बहुत ही ट्रेंड में हैं। सभी इस प्रकार के फैशन को बहुत पसंद कर रहे हैं। फ्रेंड्स, अगर मेरा यह वीडियो ज़रा भी हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ बेल आइकॉन को ज़रूर प्रेस करें। कॉन्ट्रास्ट के साथ साथ बोटनेक डिज़ाइन के ब्लाउज भी आजकल बहुत फैशन में हैं। आप चाहें तो अलग से भी फैब्रिक लेके इनको स्टिच करवा सकती हैं। फ्रेंड्स, सारे खूबसूरत डिज़ाइन देखने के लिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। थैंक यू सो मच।